हेलो दोस्तों, स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने चैनल टोटल देसी नुस्खे में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक बेहतरीन वीडियो के साथ और एक बहुत ही बेहतरीन जानकारी के साथ, आपकी हेल्थ से जुड़ी हुई जानकारी के साथ। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो इस मौसम में वो जो बीमारी है जो मैं जिसके बारे में आज एक मेडिसिन लेकर आया हूँ, कॉमनली चलती है क्योंकि ठंड में हमारे बुजुर्गों के, बच्चों के खांसी, दमा, अस्थमा वगैरह ज़्यादा जोर देता है। अगर किसी का ऑलरेडी है तो वो और नया भी हो जाता है। उसके लिए एक मैं बहुत ही अच्छी मेडिसिन लेकर आया हूँ। ये जो मेडिसिन है दोस्तों, ये है दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके अपने चैनल टोटल देसी नुस्खे को सब्सक्राइब एंड घंटी के आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। तो दोस्तों आज की जो मेडिसिन है वो है बैद्यनाथ कंपनी की चंद्रामृत रस। यह चंद्रामृत रस, ये जो मेडिसिन है ये एक रस है। चंद्रामृत रस बैद्यनाथ कंपनी की है, खांसी, दमा आदि रोगों में उपयोग होती है। इसमें टेबलेट आती हैं, बहुत छोटी छोटी 40 टेबलेट आएंगी। आपको सुबह खाली पेट में 1 या 2 टेबलेट पीस लेनी है, तोड़ लेनी है, बारीक बिल्कुल मही कर लेनी है और उनको 1 चम्मच शहद में मिलाकर चाटना है सुबह सुबह खाली पेट कंटिन्यू। इससे आपकी खांसी, दमा जो ये प्रॉब्लम होती है इसमें काफ़ी रिलीफ पड़ेगा। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। पर दोस्तों यह जो देसी मेडिसिन, जो आयुर्वेदिक मेडिसिन होती है, ये आयुर्वेदिक मेडिसिन होती है जो ये कंटिन्यू इस्तेमाल करने की होती है कुछ टाइम तक। ये नहीं कि आपको तुरंत आपने ली तुरंत आपको रिलीफ हुई, ये एलोपैथिक नहीं है। इसलिए 2, 4, 10, 5 दिन आपको इस्तेमाल करना पड़ता है। बहुत अच्छी मेडिसिन है, आप इनको इस्तेमाल करें। बच्चों को 1-1 टेबलेट, बड़ों को 2-2 टेबलेट सुबह खाली पेट शहद के साथ चाटना है मिलाकर, उसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। शहद आप डाबर कंपनी का ले सकते हो या फिर आपको घर पे देसी हाथ का टूटा हुआ कोई अच्छा शहद ओरिजिनल मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात, ना तो आप डाबर कंपनी का इस्तेमाल कर सकते हो इस मेडिसिन का। और कि अच्छा शहद कोई अगर आप चाहें तो पंसार की दुकान से खरीद सकते हो या फिर आप किसी भी मेडिकल शॉप से खरीद सकते हो। ये दोनों चीज़ें अगर आप नहीं वहाँ पे आपके पास आसपास कोई मेडिकल शॉप नहीं है या कोई पंसार की दुकान नहीं है तो मैं आपको इसका लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से इसे परचेज कर सकते हो, दोनों चीज़ों को, शहद भी और ये भी। अच्छा दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही किसी बेहतरीन जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब एंड घंटी के आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। स्वस्थ रहो।